अब बंदा भी अल्लाह के हुजूर जब हाजिर होता है तो मांगने का सलीका क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं किसी कंगाल की चौखट पे नहीं आया, तमाम जहानों के पालनहार की चौखट पे आया। फिर उसके बाद कहता है रहमान रहीम, वो रहमान भी है वो रहीम भी है। फिर उसके बाद कहता है मालिक यौमिद्दीन, दुनिया का ही मालिक नहीं आखिरत का भी मालिक है। फिर उसके बाद अपनी वफादारी जतलाते हुए कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मालिक सारा जहां बस रहा है, मैंने किसी से नहीं मांगा, मैंने झोली तेरी चौखट पे